मैं हूँ व्हाइट हेड, चुपचाप रोम छिद्र में छुप जाता हूँ। तेल और गंदगी मेरी ताकत है, मुझे मत दबाओ, गलत तरीका छोड़ो और सही केयर अपनाओ। घबराओ मत, मैं हूँ नीम की असली ताकत। तेल और गंदगी को जड़ से साफ करता हूँ। बस हल्का सा लेप लगाओ, व्हाइट हेड्स धीरे धीरे गायब हो जाएंगे। मैं हूँ शहद, हल्दी के साथ मिलकर बन जाता हूँ एंटीबैक्टीरियल दोस्त। स्किन का एक्स्ट्रा ऑयल कम करता हूँ और व्हाइट हेड्स को धीरे धीरे कंट्रोल करता हूँ। मैं हूँ नींबू, मेरा रस 1 चम्मच चीनी में मिलाओ, नाक पर हल्के से रगड़ो, डेड स्किन की परत हटेगी और त्वचा दिखेगी साफ और स्मूथ। मैं हूँ बेसन, थोड़ा सा दही मिलाकर पेस्ट बनाओ, नाक पर हल्के से लगाओ। मैं नाक के तेल को सोख लूंगा ताकि व्हाइट हेड्स बनने की हिम्मत भी न करें।